बॉलीवुड अभिनेता गोविंदा के पैर में गोली लग गई है। खबरों की माने तो घटना सुबह करीब 5 बजे की है। जी हां, गोविंदा सुबह कोलकाता जाने के लिए निकल रहे थे और तभी ये हादसा हो गया। और कहा जा रहा है कि वो अपनी लाइसेंसी रिवॉल्वर साफ कर रहे थे, तभी मिसफायर हो गया। वहीं अब एक्टर के मैनेजर ने बताया कि अभिनेता और शिवसेना नेता गोविंदा कोलकाता जाने की तैयारी कर रहे थे और वो अपनी लाइसेंसी रिवॉल्वर केस में रख रहे थे, तभी रिवॉल्वर उनके हाथ से छूट गई और गोली चल गई जो उनके पैर में लगी। लेकिन डॉक्टर ने गोली निकाल दी है और उनकी हालत ठीक है, वो भी अस्पताल में है। आपको बता दें, उन्हें क्रिटिकल केयर अस्पताल में भर्ती कराया गया है और एक्टर की हालत अभी स्थिर बताई जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक गोविंदा को आईसीयू में रखा गया है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि 90 के दशक में अगर किसी ने सबसे ज्यादा फिल्में दी हैं तो वो गोविंदा हैं। उन्होंने डायरेक्टर डेविड धवन के साथ मिलकर सुपरहिट फिल्में दी हैं। गोविंदा को लेकर अक्सर अभिनेता तारीफ करते रहते हैं। गोविंदा इतने टैलेंटेड थे कि वो 12 घंटों का काम सिर्फ 2 घंटों में खत्म कर सकते हैं। डायरेक्टर डेविड धवन ने बताया कि वो कहीं पेरिस में आईफिल टावर के पास शूट कर रहे थे। वहां हीरो नंबर 1 का कोई सेगमेंट था, वो शूट कर रहे थे। उनके पास वहां शूट करने की इजाजत नहीं थी और ज्यादा समय भी नहीं बचा था। गोविंदा ने उनसे कहा कि आप कैमरा चालू कीजिए। गोविंदा ने 15 से 20 मिनट में ये गाना शूट कर लिया था। गोविंदा को उनकी सुपरहिट फिल्मों की वजह से जाना जाता है। एक्टर शोला और शबनम, राजा भैया, चलो इश्क लड़ाएं, जोरू का गुलाम, हीरो नंबर 1, बेटी नंबर 1, घर घर की कहानी जैसे शानदार फिल्मों में काम कर चुके हैं। आपको बता दें कि गोविंदा 90 के दशक के एक ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने हर तरह का रोल निभाया है और लोग उनकी एक्टिंग के दीवाने हुआ करते थे। हालांकि गोविंदा ने मुकाम हासिल करने के लिए काफी स्ट्रगल भी किया है। बात करें उनकी स्ट्रगल जर्नी की तो गोविंदा का जन्म 21 दिसंबर 1963 को मुंबई में हुआ था और गोविंदा के पिता अरुण आहूजा एक्टर थे, लेकिन 40 फिल्मों में काम करने के बाद उन्होंने इंडस्ट्री को अलविदा कह दिया था। वहीं गोविंदा की मां निर्मला देवी सिंगर और एक्ट्रेस थी। इसके बावजूद उनका बचपन काफी गरीबी में बीता। वहीं पैसे की कमी होने की वजह से गोविंदा अपनी पढ़ाई पूरी होने के बाद नौकरी की तलाश में निकल गए। यहाँ तक कि वो मुंबई के होटल ताज में वेटर की नौकरी के लिए इंटरव्यू देने गए, लेकिन इंग्लिश ना आने की वजह से उन्हें ये नौकरी नहीं मिली। इस दौरान उनके पिता ने उन्हें एक्टिंग में करियर बनाने के लिए प्रेरित किया और फिर वो एक्टर बनने निकल गए। फिर गोविंदा के मामा राजेंद्र सिंह एक फिल्म बनाने वाले थे जिसके लिए उन्हें जितेंद्र की डेट नहीं मिली, तो उन्होंने अपने भांजे गोविंदा को लॉन्च करने का फैसला किया, जिसके बाद एक्टर की किस्मत के सितारे चमक गए और एक्टर का करियर चल निकला। और इसके बाद गोविंदा ने कई फिल्मों में काम किया, यहाँ तक कि जब वो 21 साल के थे तब उन्होंने 75 फिल्मों को साइन कर लिया था। लेकिन आपको बता दें कि कामयाबी हासिल करने के बाद एक समय था जब गोविंदा का करियर ग्राफ गिरने लगा था। लोगों का कहना था कि उन्होंने बिना सोचे समझे कई बीसी ग्रेड फिल्में साइन कर ली थी और सेट पर वो हमेशा लेट होते थे और झूठ बोलते थे। इसके साथ ही वो अंधविश्वासी हो गए थे। अंधविश्वास की वजह से वो सेट पर सबसे कपड़े बदलने के लिए कहते थे। यही चीजें थी जिनकी वजह से गोविंदा का करियर बर्बाद हो गया था। फिल्मी जगत के ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहें समय डिजिटल।